भारतीय रेलवे ने सबरीमाला यात्रियों के लिए ट्रेन कोच में कपूर, अगरबत्ती या अन्य ज्वलनशील पदार्थ को ले जाने पर रोक लगा दी है। रेलवे ने कहा कि अगर किसी यात्री के पास ये वस्तुएं मिली तो उसके खिलाफ कानून सम्मत कार्रवाई की जाएगी। रेलवे अधिनियम 1989 के तहत उल्लंघन करने वालों को 3 साल की कैद या जुर्माना दोनों सजा हो सकती है। दक्षिण भारतीय रेलवे ने कहा कि ट्रेन के कोच के अंदर भीड़ भाड़ और गर्मी होती है, इस वजह से कोई भी अनहोनी हो सकती है। रेलवे ने कहा कि तीर्थ यात्रियों की बढ़ती संख्या को देखते हुए ये ऐलान किया गया है। इस समय भारी भीड़ को देखते हुए दक्षिण रेलवे ने विशेष रेलगाड़ियां भी चलाई है। लोगों से सहयोग की अपील भी की है।